इतनी सुबह तुम्हारे लिए होगी? मैं तो रोज सुबह 5 बजे उठ जाता हूँ। ओ नींद का प्रॉब्लम है तो एक बार हाथी भाई को दिखा देना, मस्त दवा देकर सुला देंगे। नींद का प्रॉब्लम मुझे नहीं है जेठालाल, तुम्हें है। एक बार 9 बजे की बजाय 5 बजे उठकर देखो, पता चलेगा कितना मजा आता है। किसे? इससे क्या, खुद तुमको। एक बार तू 5 बजे की जगह 9 बजे उठ के देख, फिर पता चलेगा नींद का कितना मजा आता है। खास करके अभी ठंड के मौसम में तो रजाई के अंदर ऐसा टुट्टी ओढ़ के सोने का मजा ही कुछ और है। जेठालाल तुमसे बहस में कोई नहीं जीत सकता, तुम्हें तो वकील बनना चाहिए था।